प्लेन का इंजन इतना ज्यादा पावरफुल होता है कि वो बर्ड्स को अपने अंदर खींच लेता है और इंसान को भी खींच सकता है, पर फिर भी इसमें सेफ्टी के नाम पर कोई जाल क्यों नहीं लगाते? वेल, जब प्लेन उड़ता है तो वो इंजन के जरिए हवा को अपने अंदर खींचता है, पर जाली लगाने से कम हवा अंदर जाएगी, जिससे फ्यूल भी ज्यादा लगेगा। पर अगर किसी पक्षी के टकराने से जाली ही टूट गई तो इंजन ब्लास्ट भी हो सकता है। इसीलिए प्लेन में इतने ज्यादा पावरफुल ब्लेड्स लगे होते हैं कि जब कोई पक्षी इनसे टकराता है तो उसका कीमा बन जाता है, जिससे इंजन पे कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता।